यूट्यूब फैमिली में आपका स्वागत है। अभी हम दिखाएंगे बड़े बड़े टायर। ये पिंड है आलाचोर, ये डाकघर हुआ। इसके बगल में ये छप्पर आ जाता है, गांव का पानी इसी में आता है। ये हुआ ट्रांसफार्मर। हमारे ब्लॉग में ऐसे बने रहो, टायर वीडियो हम दिखाते रहेंगे। ये हुआ अपना शेड में है टायर। देखिए अभी एक एक हम दिखाएंगे। ये जा रहा है स्कूल बस। कहीं लेके हम जा रहे हैं, अभी खेतों में पानी छोड़ रखे हैं। तब तक हम दिखा देते हैं टायर। वो ट्रैक्टर और ट्राली, ट्रैक्टर इतने हैं कि कोई गिनती नहीं है। वो है हमारा बड़े भाई, मेन फोरमैन वही है, टायर खोलने वाला, कसने वाला। ये देखिए कपड़ा पहन रहा है। आइए, इसका नाम है सुनील कुमार शाह, बिहार से बिलोंग करता है। ये पूरा फैमिली है इनका। एक लड़का है, ये देखिए का हाल बारे। तो इधर हम दिखाएंगे अभी टायर। ये हुआ ट्रैक्टर 4x4। ये कल आग बुताने में बहुत काम आया है ट्रैक्टर। और फसल आधा जल गया, आधा कटा के लिए है। ट्रैक्टर है न्यू हॉलैंड 36 TX स्पेशल एडिशन 4x4। और यहाँ कौन ट्रैक्टर है वो भी दिखाएंगे। चलो, ये हॉलैंड हो गया। इनका ट्रैक्टर नहीं है, यहाँ खेतों में गया हुआ है। इसमें भी गए हुआ गिरन टायर सर्विस नमस्कार, गिरन फार्म जिसे बोलते हैं। देखिए गिरन फार्म है। ये हुआ मैसी 245। ये हुआ हिंदुस्तान ट्रैक्टर। हिंदुस्तान। इधर हो गया न्यू हॉलैंड 36 TX सुपर। ये हुआ 4710 न्यू हॉलैंड 36 के छोटा है। 4710 गिरन फार्म। न्यू हॉलैंड। ये हुआ आयशर ट्रैक्टर। 3 पैडल है इसमें। इधर वाला दबाएंगे तो ब्रेक लगेगा, बीच वाला दबाएंगे तो दोनों ब्रेक लगेगा, इधर वाला दबाएंगे तो उधर का लगेगा। अच्छा ट्रैक्टर है, इसमें पुलिस सिस्टम भी है। अच्छा ट्रैक्टर। इधर हुआ फोर्ड, ये दिखा देते हैं फोर्ड। इसके साथ है टैंकर पानी वाला, इसमें पानी भर के रखते हैं, कहीं आग लग जाए तो इमरजेंसी में ट्रैक्टर जुराया लेकर भाग सके। इसमें हवा कम है, 2+ टायर है, हवा कम है पर।
चलो ये टायर के बारे में बता देते हैं। 460/85/30 अलायंस का टायर है। अलायंस कंपनी का टायर है। 18/4/30 जिसे बोलते हैं। 2+ रेडियल टायर है। गुड्डी देख सकते हैं आप, नया टायर है। इधर मिट्टी में गंदा लग रहा है। देखिए 460/85/30 R100।